यूट्यूब चैनल ऑनलाइन न्यूज एमपी में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ आमिर खान और आप देख रहे हैं ऑनलाइन न्यूज एमपी मध्य प्रदेश की आवाज़। मध्य प्रदेश में कई शहरों में भारी बारिश आ जाने के कारण किसानों का हुआ नुकसान, कई फसलें बर्बाद, किसानों के मुंह पर मायूसी। शाजापुर से आमिर खान की रिपोर्ट।